करने के बाद जोर से बोलिए। चिपिंग करने के बाद हम लोग उसमें ग्राउट डालते हैं। ग्राउट डालने के ठंडे पानी में मिक्स करके ग्राउट डालते हैं। जी हाँ। उसके बाद उसको एकदम सुखाने के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद उस पर ग्राइंडर मार के हाँ, एफसी लगा के मीटू बोर्ड से एकदम उसको रिपेयर कर देते हैं। पहले जो रिपेयरिंग कर रहे हैं ये डाल रहे हैं ना। हाँ, पहले उसको डाल के उसके बाद ग्राउट डालते हैं। जी हाँ। उसके बाद हम लोग उसको सूखने के लिए छोड़ने के बाद उस पर ये ग्राउट है। ग्राउट है। नहीं, इसका ये नाम एफसी नहीं है। नहीं रेनरॉक FC है रिपेयरिंग एफसी मटेरियल। एफसी